बात करते हैं हर्ट साउंड्स के हवाले से। हर्ट साउंड्स को S1 कहा जाता है, एक किस्म को S2 कहा जाता है, और दो एबनॉर्मल हर्ट साउंड्स होते हैं जिनको S3 और S4 कहा जाता है। S3 को गैलप रिदम या वेंट्रिकुलर गैलप भी कहा जाता है, और जबकि S4 को एट्रियल गैलप भी कहा जाता है। जो S1 हर्ट साउंड होता है ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्स की क्लोजर की वजह से सुनाई देता है, जिसको एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल भी कहा जाता है। और जो S2 साउंड होता है ये पल्मोनरी और एओर्टिक वॉल की क्लोजर से सुनाई देता है। इसी तरह जो S3 हर्ट साउंड होता है ये रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग को इंडिकेट कर रहा होता है, और S4 हर्ट साउंड जो होता है ये एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन से सुनाई देता है, और इसलिए ये S1 हर्ट साउंड से पहले सुनाई दे रहा होता है।